गाइस फिर आज नया दिन और नई शुरुआत। आज आपको हम अपना टोस्टर दिखा रहे हैं जिसके अंदर हमने जो है देखो कैसे इसके अंदर ग्रिल्स भरे हुए हैं, पनीर, स्वीट कॉर्न और गाजर और इसके अंदर बटर, पूरा फीलिंग, फुल फीलिंग। अब यही चीज़ हम सोच रहे हैं अब आगे बनाने के लिए। थैंक यू गाइस फॉर सपोर्टिंग माय चैनल एंड इसी तरह अपना प्यार देना और ऐसे ही बरकरार रहना। ओके गाइस, फिर मिलेंगे फिर नए